जी हाँ, नमस्कार। एसएससी सीएचएसएल 2018 का इम्पोर्टेंट नोटिस। क्या है इम्पोर्टेंट नोटिस? जो स्किल टेस्ट था यानी कि टाइपिंग टेस्ट थी 4 अप्रैल को, वो पोस्टपोन्ड हो चुकी है। अब नई डेट क्या रहने वाली है स्किल टेस्ट की, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा है जो कि नोटिफिकेशन आज ही है 23 मार्च को, कि ड्यू टू कोरोना वायरस इट हैज़ बीन डिसाइडेड बाय द स्टाफ सिलेक्शन कमीशन टू पोस्टपोन इट्स स्किल टेस्ट ऑफ सीएचएसएल एग्जामिनेशन 2018 शेड्यूल्ड फ्रॉम 4/4/20। यानी कि 4 अप्रैल से जो आपका टाइपिंग टेस्ट होना था, स्किल टेस्ट होना था सीएचएसएल 2018 का, वो पोस्टपोन हो चुका है ड्यू टू कोरोना वायरस। जो इसकी न्यू डेट है वो क्या रहने वाली है वो अभी अनाउंस नहीं की गई एसएससी के द्वारा। जो न्यू डेट है वो जल्द ही, जैसे ही कोरोना वायरस का ये जो कहर है वो ढल जाएगा, वैसे ही यहाँ पर एसएससी सुचारू रूप से अपने जो एग्ज़ाम है सीएचएसएल के, जेई के, और जो स्किल टेस्ट है यहाँ पर सीएचएसएल का, वो कंडक्ट कराएगा। तो बुरी खबर कई बच्चों के लिए, कई बच्चों के लिए अच्छी खबर, जिनकी टाइपिंग अभी इतनी नहीं आ रही थी जितनी यहाँ पर मांगी गई थी 35 वर्ड पर मिनट। तो अब उनके लिए अच्छी खबर है कि वो अपनी तैयारी को और बेहतरीन सुचारू रूप से कर सकेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।